हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल स्पाइस ऑफ योर इंग्लिश। गाइस, अगर आप भी अपना इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। गाइस, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में गाइस आप बहुत सारे नए नए सेंटेंसेस और वोकैबुलरी सीखने वाले हैं, जिससे कि आप अपने इंग्लिश को बहुत ही कम समय में इंप्रूव कर सकते हैं। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि 12 बज रहा है, तुम अभी भी जागी हुई हो। इट्स 12 o'clock, यू आर स्टिल अवेक। इट्स 12 o'clock, यू आर स्टिल अवेक। 12 बज रहा है, तुम अभी भी जागी हुई हो। इट मीन्स गाइज इट्स 12 o'clock, 12 बज रहा है, यू आर स्टिल अवेक, तुम अभी भी सोई नहीं, तुम अभी भी जागी हुई हो। तब ये बोलती है गाइज, कोई मेरे कमरे में रो रहा है। समवन्स क्राइंग इन माई रूम। समवन्स क्राइंग इन माई रूम, कोई मेरे कमरे में रो रहा है, चलो चलकर देखते हैं। लेट्स गो एंड चेक इट। लेट्स गो एंड चेक इट, चलो चलकर देखते हैं कोई कमरे में है। देयर इज समवन इन माई रूम। तो गाइज ये लड़की बोलती है देयर इज समवन इन माई रूम, कोई मेरे कमरे में है। तब ये बोलता है गाइज कि नहीं बेटा, कितनी बार बोलना पड़ेगा। नो माई डियर, हाउ मेनी टाइम्स डू आई हैव टू टेल यू। नो माई डियर, हाउ मेनी टाइम्स डू आई हैव टू टेल यू। नहीं बेटा, कितनी बार बोलना पड़ेगा। भूत नहीं होता। गोट्स डोंट एग्जिस्ट। गोट्स डोंट एग्जिस्ट, भूत नहीं होता। तब ये बोलती है गाइज कि नहीं, वे होते हैं। नो दे डू। नो दे डू, वे होते हैं और रात में निकलते हैं। आपकी स्टोरी में यही लिखा है। एंड दे कम आउट एट मिड नाइट, इट्स रिटन इन योर ओन स्टोरी। एंड दे कम आउट एट मिड नाइट, इट्स रिटन इन योर ओन स्टोरी। और रात में निकलते हैं, आपकी स्टोरी में भी यही लिखा है। तभी बोलते हैं गाइस, बेटा वो तो एक कहानी है, कहानियाँ हमेशा सच नहीं होती। स्वीट हार्ट्स, इट्स जस्ट ए स्टोरी, स्टोरीज आरंट ऑलवेज ट्रू। स्वीट हार्ट्स, इट्स जस्ट ए स्टोरी, स्टोरीज आरंट ऑलवेज ट्रू। बेटा वो तो एक कहानी है, कहानियाँ हमेशा सच नहीं होती। मैं तो कभी नहीं मिला हूँ, कभी नहीं। आई हैव नेवर मेट वन, नेवर। आई हैव नेवर मेट वन, नेवर। मैं तो कभी नहीं मिला हूँ, कभी नहीं। तो गाइज ये बोल रहा है कि बेटा वो तो एक कहानी है, कहानियाँ हमेशा सच नहीं होती। स्वीट हार्ट्स, इट्स जस्ट अ स्टोरी, स्टोरीज आरंट ऑलवेज ट्रू। मैं तो कभी नहीं मिला हूँ, कभी नहीं। आई हैव नेवर मेट वन, नेवर। आगे देखते हैं गाइज, तुम देखना कुछ भी नहीं है वहाँ। यू विल सी देयर इज नथिंग देयर। यू विल सी देयर इज नथिंग देयर, तुम देखना कुछ भी नहीं है वहाँ। अब सोने का समय हो गया है। तो गाइज रूम चेक कर लेता है, तो बोलता है कि अब सोने का समय हो गया है। नाउ टाइम टू गो टू स्लीप। नाउ टाइम टू गो टू स्लीप, अब सोने का समय हो गया है। मुझे नैनी चाहिए। आई वॉन्ट नैनी। आई वॉन्ट नैनी, मुझे नैनी चाहिए। ये बोलते गाइज कि नैनी भी आ जाएगी बेटा, वह 3 दिन में आ रही है। तो गाइज इसकी फ्रेंड नैनी है, वही बोलती है कि मुझे नैनी चाहिए। आई वॉन्ट नैनी, नैनी भी आ जाएगी बेटा, वह 3 दिन में आ रही है। नैनी विल बी हियर डियर, शी इज़ बैक इन 3 days। नैनी विल बी हियर डियर, शी इज़ बैक इन 3 days। नैनी भी आ जाएगी बेटा, वह 3 दिन में आ रही है। नैनी विल बी हियर डियर, शी इज़ बैक इन 3 days। लाइट ऑफ करूँ। शैल आई स्विच ऑफ द लाइट। शैल आई स्विच ऑफ द लाइट, लाइट ऑफ करूँ। तो गाइज ये रूम से बाहर जाने लगता है, तो पूछता है शैल आई स्विच ऑफ द लाइट, लाइट ऑफ करूँ। ये बोलती गाइज कि मेरे बेड के नीचे कोई रो रहा है। समवन इज क्राइंग अंडर माई बेड। समवन इज क्राइंग अंडर माई बेड, मेरे बेड के नीचे कोई रो रहा है। समवन इज क्राइंग अंडर माई बेड, नहीं बेटा कोई नहीं है। नो डियर देर इज नो वन। नो डियर देर इज नो वन, नहीं बेटा कोई नहीं है। अभी तो हमने आपका रूम चेक किया, कोई नहीं था। वी जस्ट चेक्ड योर रूम, देर वॉज नो वन। वी जस्ट चेक्ड योर रूम, देर वॉज नो वन। अभी तो हमने आपका रूम चेक किया, कोई नहीं था। है, मैं उसे सुन सकती हूँ। देर इज, आई कैन हियर इट। देर इज है, मैं उसे सुन सकती हूँ। आई कैन हियर इट। आगे देखते हैं गाइज, बोलती है मुझे बहुत डर लग रहा है। आई एम फीलिंग वेरी स्कैर्ड। आई एम फीलिंग वेरी स्कैर्ड, मुझे बहुत डर लग रहा है। आई एम फीलिंग वेरी स्कैर्ड। तभी वो बोलता है गाइज कि ना तो मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, ना तो सुनाई दे रहा है। नादर कैन आई सी एनीथिंग नॉर हियर एनी वन। नादर कैन आई सी एनीथिंग नॉर हियर एनी वन, ना तो मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, ना तो सुनाई दे रहा है। अगर गाइज आप इसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन करेंगे तो इसका मतलब
ये है कि ना मैं कुछ देख सकता हूँ ना किसी को सुन सकता हूँ। नादर कैन आई सी एनीथिंग नॉर हियर एनीवन, ना मैं कुछ देख सकता हूँ ना किसी को सुन सकता हूँ। तो गाइज इसीलिए मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ कि आप वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन पे फोकस मत कीजिए, आप अपने स्पोकन इंग्लिश पे फोकस कीजिए, क्योंकि आप किसी भी सेंटेंस को कई तरीके से बोल सकते हैं। तो गाइज आगे देखते हैं। ये बोलती है मेरे बेड पर कोई लेटा है। देयर इज समवन लाइन ऑन माई बेड, देयर इज समवन लाइन ऑन माई बेड, मेरे बेड पर कोई लेटा है। तो गाइज ये नीचे देखते हैं बेड के नीचे, तो यहाँ पे इसको एक लड़की और मिलती है। ये बोलती है देयर इज समवन लाइंग ऑन माई बेड, मेरे बेड के ऊपर या मेरे बेड पर कोई लेटा है। यहाँ पे गाइज कुछ बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। ये बोलते हैं तो यह किताब किसने लिखी, देन हु रोट दिस बुक, देन हु रोट दिस बुक, तो यह किताब किसने लिखी। ये बोलती है गाइज कि वही तो हमें पता करना है, दैट्स वॉट वी हैव टू फाइंड आउट, दैट्स वॉट वी हैव टू फाइंड आउट, वही तो हमें पता करना है, दैट्स वॉट वी हैव टू फाइंड आउट। शायद माधव को मारने वाला भूत ने लिखा था, परहैप्स द गोस्ट दैट किल्ड माधव रोट इट, परहैप्स द गोस्ट दैट किल्ड माधव रोट इट, शायद माधव को मारने वाला भूत ने लिखा था। ये बोलते गाइस कि इंटरनेट पर लिखा है माधव हार्ट अटैक से मरा था। द इंटरनेट सेज माधव डाइड ऑफ अ हार्ट अटैक, द इंटरनेट सेज माधव डाइड ऑफ अ हार्ट अटैक, इंटरनेट पर लिखा है माधव हार्ट अटैक से मरा था। तब ये बोलती गाइस देख माधव मैथ्यूज मरा रात को, सी माधव मैथ्यूज डाइड इन द नाइट, सी माधव मैथ्यूज डाइड इन द नाइट, देख माधव मैथ्यूज मरा रात को। अगले दिन जब पुलिस को मिला तो उसका चेहरा डरा हुआ था। When the police found his body the next day, his face was frozen in fear. When the police found his body the next day, his face was frozen in fear. अगले दिन जब पुलिस को मिला तो उसका चेहरा डरा हुआ था। गाइस फ्रोजन का मतलब होता है जमा हुआ, वो मर चुका था और उसका फेस ऐसा था जैसे वो डरा हुआ है। When the police found his body the next day, his face was frozen in fear. अगले दिन जब पुलिस को मिला तो उसका फेस या उसका चेहरा डरा हुआ था जैसे उसने कोई भूत देखा हो। एज इफ ही हैड सीन अ गोस्ट, एज इफ ही हैड सीन अ गोस्ट, जैसे उसने कोई भूत देखा हो। सिर्फ भूत ही किसी को इतना डरा सकता है। ओनली अ गोस्ट कैन स्केयर समवन सो मच, ओनली अ गोस्ट कैन स्केयर समवन सो मच, सिर्फ भूत ही किसी को इतना डरा सकता है। तो गाइज यहाँ पे पूछ रही तुम क्या पढ़ रहे हो, कुछ नहीं। ये बोलता है व्हाट आर यू रीडिंग, ये बोलता है नथिंग, व्हाट आर यू रीडिंग नथिंग, तुम क्या पढ़ रहे हो, कुछ नहीं। ये बोलते मुझे बुक दिखाओ, शो मी द बुक, शो मी द बुक, मुझे बुक दिखाओ। कितनी बार बोला है ये नहीं पढ़ना है। हाउ मेनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू रीड दिस, हाउ मेनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू रीड दिस, कितनी बार बोला है ये नहीं पढ़ना है। हाउ मेनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू रीड दिस, अगली बार मैंने तुम्हें ये पढ़ते हुए देखी ना तो मैं इस बुक में आग लगा दूंगी। इफ़ आई एवर कैच यू रीडिंग दिस अगेन आई एम गोइंग टू सेट दिस बुक ऑन फायर, इफ़ आई एवर कैच यू रीडिंग दिस अगेन आई एम गोइंग टू सेट दिस बुक ऑन फायर, अगली बार मैंने तुम्हें ये पढ़ते हुए देखा तो मैं इस बुक में आग लगा दूंगी। तो गाइज आई एम गोइंग टू सेट दिस बुक ऑन फायर का मतलब है कि मैं इस बुक में आग लगा दूंगी। इफ़ आई एवर कैच यू रीडिंग दिस अगेन, अगली बार मैंने तुम्हें ये पढ़ते हुए देखा ना तो मैं इस बुक में आग लगा दूंगी। आई एम गोइंग टू सेट दिस बुक ऑन फायर, मेरे घर में ये बुक कोई नहीं पढ़ेगा। आई डोंट वॉन्ट एनी वन रीडिंग दिस बुक इन माई हाउस, आई डोंट वॉन्ट एनी वन रीडिंग दिस बुक इन माई हाउस, मेरे घर में ये बुक कोई नहीं पढ़ेगा। निकी, निक को ये बुक कैसे मिली, उसे किसने दिया। हाउ डिड निक गेट दिस बुक, who gave it to him, how did Nick get this book, who gave it to him, निक को ये बुक कैसे मिली, उसे किसने दिया। how did Nick get this book, who gave it to him, ये बोलता है गाइस तुम मुझे क्यों देख रही हो, मैंने नहीं दिया। why are you looking at me, I didn't, why are you looking at me, I didn't, तुम मुझे क्यों देख रही हो, मैंने नहीं दिया। तभी बोलती गाइस कि मैं तुमसे बाद में निपटूंगी, I will deal with you later, मैं तुमसे बाद में निपटूंगी। I will deal with you later, I will deal with you later, यानी कि मैं तुमसे बाद में निपटूंगी। तो गाइस यहाँ पे पूछ रही कि निक को ये बुक कैसे मिली, उसे किसने दिया। हाउ डिड निक गेट दिस बुक, हु गेव इट टू हिम, हाउ डिड निक गेट दिस बुक, हु गेव इट टू हिम, निक को ये बुक कैसे मिली, उसे किसने दिया। ये बोलता है गाइस कि तुम मुझे क्यों देख रही हो, मैंने नहीं
नहीं दिया। वाई आर यू लुकिंग एट मी, वाई आर यू लुकिंग एट मी, तुम मुझे क्यों देख रही हो, मैंने नहीं दिया, आई डिडंट। ये बोलती गाइस पीटर मैं तुमसे बाद में निपटूंगी, पीटर आई विल डील विथ यू लेटर, आई विल डील विथ यू लेटर, मैं तुमसे बाद में निपटूंगी। वेल गाइस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं डेली आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लेके आता हूँ ताकि आप अपनी इंग्लिश को बहुत ही कम समय में इंप्रूव कर सकें। गाइस मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। टिल देन टेक केयर, कीप प्रैक्टिसिंग एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।